रिस्क हलाल कमाना, हराम ना कमाना। यहाँ आके शराब की दुकान न खोल बैठना कि पैसे ज्यादा बनते हैं। आग लगा दो उस कमाई को जिसपे तुम्हारा अल्लाह नाराज हो और अल्लाह का रसूल नाराज हो। तुम्हारा एक रैंड जो हलाल का है तुम्हारे लाखों हराम के रैंड से ज्यादा अल्लाह को महबूब और पसंद है, और उसमें ज्यादा बरकत है। हराम खा के न कोई सुख की नींद सोता है, न सो सकता है। अल्लाह को भुला के न किसी ने चैन पाया है, न पा सकता है। ये चार बातें आप ले लें, मैं ले लें, तो हमारी जिंदगी ये भी खूबसूरत, वो भी खूबसूरत। सच बोलना, सच बोलना, किसी को धोखा ना देना, दयानतदारी, अखलाक अच्छे करना, अखलाक अच्छे करना, रिस्क हलाल कमाना।